ये आवाज़ सुनो पहले आप। तो ये हमारा लैपटॉप है एक HP का 15S। तो इसमें फ़ैन का इशू है, तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले इसको शट डाउन कर लेते हैं। शट डाउन करने के बाद हम इसको उल्टा रखेंगे और इसके स्क्रूज़ वगैरह को हम ओपन करते हैं। तो आप जैसा देख पा रहे होंगे, ये दोनों स्क्रू हैं लेफ़्ट और राइट साइड में, एक तो बीच में ये हैं। इनको ओपन कर लेते हैं और उसके बाद ये जो पट्टियाँ आपको दिख रही है दोनों साइड में, ये दोनों पट्टियाँ हम यहाँ से हटाएंगे क्योंकि इसके नीचे भी स्क्रू होते हैं। तो ये पट्टियाँ हटाते टाइम थोड़ा ध्यान रखिएगा कि इजीली हटाएं, या आप इसको ब्लोअर वगैरह से थोड़ा हीट कर लें, नहीं तो ये पट्टी टूट जाएगी जिस तरह से ये टूट गई है इसमें। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान देना ज़रूरी है। ये HP ने बहुत गलत चीज़ बना रखी है इसके नीचे ना, इस तरह से, क्योंकि ये एक बार खुल गया ना तो ये चिपकता नहीं है फिर बार बार, और उसके बाद धीरे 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 ये टूट टूट के ख़राब ही हो जाता है। तो मुझे लगता है कि HP को इसमें थोड़ा इम्प्रूवमेंट करना चाहिए कुछ, या इसके स्क्रूज़ वगैरह जो इधर उधर लगाएं जहाँ से कि ये इसको उखाड़ना ना पड़े। उखाड़ने से ये सारा ख़राब हो जाता है। अब इसको एक टूल की मदद से खोलेंगे। प्लास्टिक का टूल लेना है आपको, और जो इसके जॉइंट्स होते हैं उसमें बीच में फंसा के इस तरह से आपको इसको पुश करना है दोनों साइड में। तो आराम आराम से करिएगा, इसमें सिंपल छोटे छोटे लॉक होते हैं, वो आराम से खुल जाएंगे। तो ऐसा कोई इशू भी नहीं आएगा आपको खोलने में। इसमें बहुत ही ईजी है, आप सिर्फ वीडियो के स्टेप फॉलो करो, ईजीली आप इसको ओपन कर सकते हो। बिल्कुल आराम आराम से ओपन करना है। जहाँ से ना आपको थोड़ा टाइट लग रहा है वहाँ पे टूल लगा दो आप उसमें, और टूल से इसको थोड़ा सा पुश करोगे तो इजीली खुल जाएगा ये। ठीक है, और टूल कोशिश करना कि प्लास्टिक का ही हो। अगर आपके पास ये टूल नहीं है तो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड हो तो ज़रूर होगा आपके घर में किसी के पास भी, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी आराम से खुल जाएगा। मेटल वाला आइटम कुछ भी मत यूज़ करिएगा। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारा ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद ये देखो फ़ैन में देखो कितनी डस्ट है, जिसकी वजह से ये फ़ैन साउंड कर रहा है और बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रहा है। तो इसमें दो तरीके होते हैं, एक तो हम फ़ैन को साफ़ करते हैं, और दूसरा ये होता है कि अगर इसमें फ़ैन बहुत ज़्यादा जाम है तो हम उसको चेंज ही करेंगे। तो बट अभी तो मुझे लग नहीं रहा कि ये जाम है, तो इसलिए हम इसको ब्रश से क्लीन कर लेते हैं पहले। ब्रश आप टूथ ब्रश भी ले सकते हैं, पेंट वाली ब्रश भी ले सकते हैं, तो उससे ईज़िली कर सकते हैं आप इसको क्लीन। इसमें डस्ट थोड़ी ज़्यादा है तो हमें थोड़ा फ़ैन खोलना पड़ेगा ये, तो हम इसको खोल लेते हैं पहले, उसके बाद फिर इसको अच्छे से साफ़ करेंगे। ये फ़ैन निकालने के बाद इसमें जो लॉक लगा होता है ना, जो जॉइंट होता है इसका मदरबोर्ड के साथ, आप उसको ना ही निकाले तो अच्छा है, क्योंकि पिन बहुत पतली होती है तो टूटने का इसमें इशू रहता है। ये देखो डस्ट इसमें कितना ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा डस्ट है इसमें, जिसकी वजह से प्रॉब्लम कर रहा है। तो आप इसको फूंक मार के अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। इसमें ब्लोर ना मारें, ब्लोर मारने से क्या है, फ़ैन टूटने के चांसेस भी रहते हैं, ख़राब हो सकता है इसमें, क्योंकि PC का फ़ैन थोड़ा हार्ड होता है, ये फ़ैन बहुत सॉफ्ट होते हैं, तो इसमें टूटने के चांसेस होते हैं। आप घर में जो ड्रायर वगैरह होता है वो इसमें ज़रूर मार सकते हैं, बट ब्लोर वगैरह इसमें ज़रूर ना मारें, या कोशिश करें कि ब्रश से ही साफ़ हो जाए। फूंक मारिए या तो आप इसमें अच्छे से, उससे भी साफ़ हो जाएगा, जैसे कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं मैं कर रहा हूँ ये। तो आप इजीली इसको भी क्लीन कर सकते हैं इससे। उसके बाद सिंपली आपको इसको वापस लगाना है। लगाने के बाद इसके स्क्रूज वापस से टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद हम इसको ऑन करके देखेंगे।